हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं वात, पित्त और कफ, इन तीनों चीजों के बारे में। वात मीन्स गैस्ट्रिक प्रॉब्लम, पित्त मीन्स एसिडिटी और कफ मीन्स जो म्यूकस हमारी बॉडी के अंदर बन जाता है उसके बारे में। मैं एक इंट्रोडक्टरी पार्ट इसका आज कवर करूंगा और इसके बाद डिटेल में इनके समय और किस तरह से इन प्रॉब्लम्स को ट्रीट करना है उसके बारे में दूसरे वीडियो में शेयर करूंगा। सबसे पहले वात यानी हमारी जो गैस्ट्रिक प्रॉब्लम बॉडी में बन जाया करती है। गैस्ट्रिक प्रॉब्लम किसी भी ऐसी चीज के खाने से बनती है जिससे कि हमारे शरीर में ज्यादा गैस बनती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम फूल गोभी बहुत ज्यादा खाते हैं, बैंगन बहुत ज्यादा खाते हैं, या भिंडी, अरवी, इस तरह की चीजें जो है, मटर, ये सब गैस बनाती हैं। तो वात की पहचान क्या है कि हमारी बॉडी के अंदर वात यानी गैस्ट्रिक प्रॉब्लम ज्यादा है। उसकी सिंपल पहचान है कि हमारी बॉडी में ज्यादातर दर्द रहेगा। दर्द किसी भी तरह से, पूरी बॉडी में दर्द हो सकता है, जॉइंट पेन्स में दर्द होगा, या शिफ्टिंग पेन जिसे कहते हैं कि घूम घूम करके कई जगह पर हमारे बॉडी के अंदर पेन रहेगा। अब इस चीज के एक सिंपल इलाज के तौर पर मैं आपको एक टिप देता हूं। यदि आपको कंफर्म है कि आपकी गैस्ट्रिक प्रॉब्लम की वजह से आपको तकलीफ है, तो जैसे सीने में जलन गैस की वजह से कई बार होती है, बहुत डकारें आती रहती है, वो गैस की वजह से होती है, या गैस पास करते हैं, तो इसका इलाज ये है कि आप वो चीजें कम से कम खाएं। जैसे मैंने आपको बताया था, गोभी, मटर, बैंगन, ये सब चीजें अवॉइड करें या कम से कम खाएं ताकि आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम कम हो। अब इसको ट्रीटमेंट कैसे करें? गैस्ट्रिक प्रॉब्लम ट्रीट करने के लिए हमें ज्यादा पानी पीना चाहिए, ज्यादा ठंडा चिल्ड नहीं खाना चाहिए, बहुत ज्यादा ऐसी चीजें ना खाएं या गलत टाइम पे पैक्ड फूड ना खाएं जिससे कि ज्यादा गैस जनरेट होती है। तो ये हमारी बॉडी के लिए गैस्ट्रिक प्रॉब्लम को हेल्प करेगी। पित्त यानी एसिडिटी। एसिडिक प्रॉब्लम हमें सबसे ज्यादा तब होती है कि जब हम बहुत ज्यादा मिर्च, मसाले, तीखा, ये चीजें जब खाते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी में ऑलरेडी एक एसिड होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जो कि हमारे खाने को डाइजेस्ट करता है। इसके अलावा हम बहुत तीखी चीजें अगर खाएं तो नेचुरली एक और भी ज्यादा बर्निंग सेंसेशन हमारी स्टमक के अंदर जनरेट हो जाता है। कभी मेरी छाती में जलन रहती है, उसकी वजह से अल्सर तक डेवलप हो जाता है, या घाव हो जाते हैं अंदर अपने स्टमक के अंदर या इंटेस्टाइन के अंदर। ये सब पहचान है। तो इन सब की ट्रीटमेंट के लिए आप ठंडी चीजें ना खाएं। कोशिश करें कि ठंडा दूध पी सकते हैं, या सबसे अच्छा एक ट्रीटमेंट है फटा हुआ दूध का जो पानी होता है। मींस आप दूध को बॉईल कीजिए, उसमें एक नींबू निचोड़िए, तो जैसे ही गर्म बॉइलिंग दूध में आप नींबू निचोड़ेंगे तो वो फट जाता है। फटने के बाद उसके अंदर जो थिक चीज है यानी पनीर जो थिक होता है वो अलग निकाल दीजिए, वो अपने खाने में कहीं और इस्तेमाल कर लीजिए। इसका जो पानी बचता है, फटे हुए दूध का पानी, आप इसको यूज कीजिए। आपको काफी स्टमक के अंदर आराम मिलेगा। आपकी स्किन एलर्जी कई बार पित्त की वजह से या एलर्जी जो एसिडिक एटीट्यूड है उसकी वजह से डेवलप होती है, वो भी सबसाइड होगी। तो इस चीज का ध्यान रखिए। कफ की बात करें, आप सबने सुबह सुबह देखा होगा कि जब आप सुबह उठते हैं तो आपको म्यूकस, खांसी करेंगे, गला साफ करेंगे तो उसमें म्यूकस एक डेवलप होता है जिससे कि कफ हम कहते हैं आमतौर पर। ये कफ अगर लंबे समय रहे तो हमारे लंग्स में जमने लगता जिससे खांसी, सर्दी, बुखार, इस तरह की चीजें आपको होने लगती हैं।
अब कफ को संभालने के लिए पहली बात तो बहुत ज्यादा तली, ऑयली, इस तरह की चीजें बंद कर दीजिए। सबसे कम चिकनाई ये कम कर दीजिए। दूध भी जैसे बिना मलाई के पिए। और आप सुबह सुबह एक बहुत ही अच्छी, मैं आपको ट्रीटमेंट बता रहा हूँ कि लौकी का जूस पिए। अगर खाली पेट लौकी का जूस पीते हैं तो उससे कफ की और एसिडिटी की दोनों ही प्रॉब्लम कंट्रोल होती है, लेकिन उसको लिमिट में पिए। बहुत ज़्यादा लौकी का जूस पीने से कई बार हमारे बॉडी पेन डेवलप हो जाता है। अगर ठंडा है ज़्यादा तो सर्दियों में ना पिए। लेकिन इसको भी ट्रीट करने के लिए 4-5 रात को अंजीर हम भिगो लें और उसको पानी में भिगोने के बाद सुबह हम मुनक्का डाल दें उसमें 4-5 और मॉर्निंग में इसको बॉईल कर लें। बॉईल करने के बाद ये जो पानी है तकरीबन 1 कटोरी, इसको पिए और जो बचता है इसका सॉलिड अंजीर का और मुनक्का का, वो भी चबा के खा सकते हैं। तो इससे हमारे जो ये प्रॉब्लम है ये भी सॉल्व होगी। और जैसे फटा हुआ दूध ये दोनों में काम करता है, आपके पित्त में भी काम करेगा और आपके कफ में भी काम करेगा। तो आज मैं सिर्फ इतना ही डिस्कस करूँगा। फिर इन प्रॉब्लम्स के लिए खास तौर से एक टाइमिंग बनी है जो हमारे नेचर ने हमारे साथ कोलैबोरेट किया है। वो टाइमिंग और इसके खास तौर से क्या इलाज होंगे उसके बारे में मैं अलग वीडियो में कवर करूँगा। तब तक के लिए आई विश यू गुड हेल्थ, स्टे हैप्पी, हेल्दी एंड cheerful.